अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम रियाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हेल्दी पाकिस्तान। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपनी अपनी ज़िंदगी को भरपूर गुजार रहे होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इस टाइम पाकिस्तान में मौसम बहुत शदीद खुश्क और सर्द चल रहा है। तो इसी मौसम की वजह से काफ़ी लोग बुखार और खांसी का शिकार हैं। इसीलिए आज मैं एक ऐसे सिरप का रिव्यू देने जा रहा हूँ जो बुखार और खांसी दोनों के लिए बहुत ज़बरदस्त है और पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सेल और बहुत ज़्यादा रिकमेंड किया जाने वाला सिरप है। टॉपिक की तरफ जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, आज जिस सिरप का रिव्यू करने जा रहे हैं वो है एसी फाइल कफ सिरप। एसी फाइल नबी कासिम फार्मा की प्रोडक्ट है और ये 125 ml में मार्केट में मौजूद है। इस वक्त करंट जो इसका रेट या इसकी प्राइस चल रही है वो 95 रुपीज़ है। दोस्तों, एसी फाइल कफ सिरप बुखार और खांसी दोनों के लिए बहुत ज़बरदस्त सिरप है। एसी फाइल सिरप में दो ऐसी खूबियां हैं जो शायद और किसी सिरप में मौजूद नहीं है। एक तो ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, इवन के नौज़ायदा बच्चों के लिए भी ये इस्तेमाल किया जा सकता है। नंबर दो, ये खांसी और बुखार यानी बुखार के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है और खांसी के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर बात करें एसी फाइल कफ सिरप के रिज़ल्ट की तो ये बहुत ज़बरदस्त और फ़ायदे वाला सिरप है। इवन के 1 या 2 बार इस्तेमाल करने से आपको बेहतरी महसूस होगी और चंद ही दिनों में आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, इसके बाद हम चलते हैं इसका तरीका इस्तेमाल। तो बात करें अगर तरीका इस्तेमाल की तो एसी फाइल कफ सिरप बड़ों के लिए 1 से 2 चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इसके बाद अगर बच्चों के लिए देखें तो आधा या 1 चाय का चम्मच दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल किया जा सकता है। नौज़ायदा बच्चों के लिए चौथाई चाय का चम्मच 3 से 4 बार या डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल किया जा सकता है। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें ताकि मेरी इन्फॉर्मेटिव वीडियो से ज़्यादा लोग फ़ायदा हासिल कर सकें। इसके साथ ही मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।